सर 5 बज गए, बारिश कर दूं? हाँ हाँ करो। 7 बज गए, अरे बारिश बंद करो। क्यों? अभी बच्चों के स्कूल जाने का टाइम है। ठीक है सर 10 बज गए, बारिश कर दूं? अभी नहीं, अभी सभी औरतें कपड़े धो रही होंगी, धोने दो बेचारियों को। अच्छा। 12 बज गए, अभी सभी औरतें आराम कर रही होंगी, जल्दी बारिश करके उनके कपड़े गीले कर दो। ठीक है, किसी गरीब की शादी हो रही है, बारिश कर दो। ओके। आज संडे है, लोग बाहर घूमने का प्लान बनाएंगे, बारिश कर दो। ठीक है सर, रात के 9 बज गए, बारिश कर दूं? अरे रोको, अभी गरीब लोगों को थोड़ा सोने दो। अच्छा। 11 बज गए, अभी सभी लोग बूढ़ी नींद में सो रहे होंगे। ऐसा करो, जोर से बारिश कर दो, फिर बिजली वाले भी लाइट कर देंगे और गरीब लोग सो नहीं पाएंगे। जल्दी करो, अभी करता हूँ।